आज पढ़ेंगे इरिगेशन। ठीक है जी। इरिगेशन में हमने पहले भी कुछ क्लासें में शॉर्ट ट्रिक देखे थे, लेकिन हम हर क्वेश्चन को कुछ ना कुछ नए नए एग्जाम्पल्स के माध्यम से करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ठीक है, अपन एक ही मेथड से करेंगे तो भूल सकते हैं। ऐसा रहता है क्या कि एक ही मेथड से करना सही रहता है? तो अपन कुछ शॉर्ट ट्रिकें भी देखेंगे, कुछ लॉन्ग ट्रिक भी देखेंगे, जिससे अपन कहीं फंस गए तो तुरंत कर भी सकते हैं। तो ठीक है, पहला क्वेश्चन आप रीड करिए। 30% एल्कोहल घोल के 6 लीटर में 1 लीटर एल्कोहल और दिया जाए तो घोल में जल का प्रतिशत। अब देखिए 6 लीटर दिया हुआ है इसमें, तो 30% है, तो 6 लीटर में अगर 30% निकाल देंगे तो कितना हो जाएगा जी? 1.8 हो जाएगा क्या लीटर? ठीक है, तो ये क्या है? एल्कोहल है। ठीक है, अब इसमें 1 लीटर शुद्ध एल्कोहल और मिलाया जाए तो सिर्फ शुद्ध एल्कोहल अगर 6 लीटर में 1 लीटर मिलाए तो कितना हो जाएगा जी? 7 लीटर नहीं हो जाएगा? ठीक है, तो अपने को नए घोल में जल का प्रतिशत निकालना। तो अब जल की प्रतिशत कैसे निकलेगी जी? तो जल की मात्रा जो है, जल की मात्रा और नया घोल, ठीक है, यही से निकलेगी ना। तो अपने को जल की मात्रा कितना दिया हुआ है? अगर 6 में 1.8 माइनस करें तो 4.8 बचता है, तो 4.8 हो जाएगा ये। ठीक है, अब इसमें कितना, एक अपने को 1000 लीटर निकालना है, तो कैसे करेंगे ये इसमें? अपने को जितना प्रतिशत निकालना है उसका मल्टीप्लाई होता है, और नए घोल कितना दिया है? 7 दिया है। तो अब देखिए कहीं भी कोई चीज़ घट रहा है, तो यहाँ पे देखिए 1.8 घटाएंगे तो 4.2 बचेगा ना जी। तो 7 छक्का 42, 7 छक्का 42, तो कितना? 600। तो मतलब ये पॉइंट तो नीचे में यहाँ पे है, 0 आ जाएगा, तो इससे कट जाएगा तो क्या बच जाएगा अपना? 60% नहीं आ जाएगा जी? 60% कहीं पे दिख रहा है आपको? तो आंसर नंबर सी पे दिख रहा है। ठीक है, फिर इसी प्रकार अगला क्वेश्चन आप रीड कीजिए। इस प्रकार के मिश्र धातु में सीसा और टीना का अनुपात 5:6 है। तदनुसार उस अनुपात को 1:1 करने के लिए मिश्र धातु को 2:1 किलोग्राम में कितना सीसा और मिलाया जाना चाहिए? देखिए क्या दिया हुआ है, सीसा और टीना दिया हुआ है ना, 5:6 में दिया हुआ है। तदनुसार अम्ल और 1:1 में मिलने पे मिश्र धातु को 2:1 हो जाना चाहिए बोल रहे हैं। तो अपने को 2:1 में मिलाना है, तो कितना? 5 एकम 5, 6 दूनी 12, तो कितना आ जाएगा? माइनस करेंगे तो 5 में अगर माइनस करेंगे तो 7 आ जाएगा। अब देखो यहाँ पे क्या अनुपात में करना है? नहीं, 1:1 करना है, तो इसमें 1 ही आएगा ना जी, और 2:1 हो जाएगा, तो इसका मल्टीप्लाई करके देखेंगे तो 2 आ जाएगा। 2 वजह 1 जा और 2 1 जा, तो 1:1 ही चाह रहा है, 1:1 आ रहा है, तो इसमें सीसा और उसका अनुपात कितना हो जाएगा ये बोल रहा है। और कितना हो जाएगा? तो फिर यहाँ से देखेंगे तो सीसा 6 हो जाएगा, ये 5 हो जाएगा, तो हम डिफरेंस 1 आएगा, तो कितना आ जाएगा जी? बी नहीं आ जाएगा इसका। ठीक है, फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। दो पात्र में ए तथा बी में 2:3 तथा 4:3 के अनुपात में मिश्रण में जल तथा अम्ल तथा जल है। इन दोनों मिश्रणों को किस अनुपात में मिलाया जाए कि नया मिश्रण आधा आधा हो जाए? अब देखिए 2 अनुपात में दिया हुआ है, अपन एक सेशन में पूरा क्वेश्चन किए थे ऐसा, तो ए और बी 2 अनुपात दिया है, 2:3 दिया है या 4:3 दिया, और आधा आधा का मतलब होता है 1:1। तो अपन अम्ल लेंगे तो अम्ली लेंगे, अगर जल लेंगे तो जल लेंगे, तो अपन अम्ल लेते हैं। ठीक है,
तो 2:5 हो जाएगा, ठीक है। और ए कंटेनर में लिए और बी कंटेनर में क्या ले रहा है, 4:7, 1/2। तब इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई देखेंगे तो 4/7 -1/2, तो 4 दूनी 8 -7, 7 दूनी 14, तो 1/14 आ जाएगा इस तरफ। और इस तरफ देखेंगे तो 2/5 -1/2, 2 दूनी 4 और 5 हो जाएगा, 5 दूनी 10, तो इसमें क्या आ जाएगा 1/10, 1/10। तो इधर क्या आ जाएगा 10 आ जाएगा, इधर 14 आ जाएगा। तो इसमें देखेंगे तो ये 5 से कटेगा, ये 7 से कटेगा, तो ऐसा कहीं अनुपात दिख रहा है जी आपको? तो मेरे को तो ऑप्शन नंबर ए पे दिख रहा है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फिर क्या है, 2 बर्तन में अम्ल और पानी क्रमशः 1:3:1 तथा 5:3 के अनुपात में मिलाकर घोल बनाया गया है। इन घोल को नए मिश्रण में घोला गया तो अम्ल और पानी का अनुपात 2:1 में तैयार करने के लिए दोनों प्रकार के घोलों को परस्पर किस अनुपात में मिलाना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ है 3:1 दिया हुआ है और 5:3 दिया हुआ है, इसमें क्या 2:1 दिया हुआ है। तो अब सेम क्वेश्चन है, अपन कैसे करेंगे, तो 3/4 हो जाएगा, यहाँ 5/8 हो जाएगा, ये 2/3 हो जाएगा। तो इसमें माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ से ऐसे आएगा, तो 5/8 माइनस 2/3, तो 5 दिया 15, 8 दूनी 16, 8 दिया 24, तो ये क्या हो जाएगा 1/24 हो जाएगा। अब इधर से देखेंगे 3/4 माइनस 2/3, तो 3 दिया 9, 4 दूनी 8 और 4 दिया 12, ऐसे। तो इसमें देखेंगे तो कितना 1/12, ठीक है। तो इधर 12 आ जाएगा, इधर 24 आ जाएगा, तो इसको कट करेंगे तो क्या आ जाएगा जी 1/2। तो 1/2 अपने को ऑप्शन कहाँ दिख रहा है, तो ऑप्शन ए पे दिख रहा है, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। दो बर्तन ए और बी में अम्ल और पानी की मात्रा क्रमशः 4:3 तथा 2:3 के अनुपात में है। तदनुसार इन मिश्रणों में सी बर्तन के एक नए मिश्रण तैयार करने के लिए इन्हें किस अनुपात में मिलाया जाना चाहिए ताकि नए मिश्रण में अम्ल और पानी का मात्रा आधा आधा हो पाए। अपने को क्या दिया है, तो ए दिया हुआ है 2:3 दिया हुआ, 1 दिया हुआ है, ठीक है। तो सेम क्वेश्चन है, अगर आप करना चाहेंगे तो हम इसको करके दिखाते हैं, आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन होमवर्क रहेगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा 7, ये क्या हो जाएगा 4/7 हो जाएगा, और यहाँ 2/5 हो जाएगा, यहाँ 1/2 हो जाएगा। तो अब इसमें क्रॉस देखेंगे तो 2/5 माइनस 1/2, तो 2 दूनी 4 और 5 एकम 5, 5 दूनी 10, तो ये क्या हो जाएगा 1/10 नहीं आ जाएगा जी। अब इधर 4/7 माइनस 1/2, तो 4 दूनी 8 माइनस 7 एकम 7 और 7 दूनी 14, तो 1/14 आ जाएगा। तो अपने पास क्या बचा, दो चीज़ बचे ना, 1/10 इक्वल 1/14, तो ये 14 हो जाएगा, ये 10 हो जाएगा, तो ये 7 और ये 5, तो 7/5 कहाँ पे दिख रहा है जी, ऑप्शन ए पे दिख रहा है हमें, ठीक है। अब आपके लिए क्वेश्चन नंबर 6 होमवर्क रहेगा जी, SW आप करके बताइएगा। सेम टाइप क्वेश्चन है, हमने पिछले क्लासों में भी किया हुआ है, ठीक है। और ये चैनल आपको अच्छा लगता है, हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों तक, जिससे हम आपके पास नए से नए वीडियो लेके पहुंच पाएँ, ठीक है जी। और क्या बोल सकते हैं हम आप लोग के लिए।